एक बिल्ली एक मछली को बतख से बचाने के लिए लेकर भाग रही थी, लेकिन अचानक उसका पैर फिसल गया और बतख ने मछली को खा लिया। बिल्ली बहुत दुखी हुई। तभी एक घोड़ा आया। उसने बिल्ली की हालत देखी और उसे अपने घर ले गया। घोड़ा उसका ध्यान रखता, उसके लिए गाजर लाता। धीरे धीरे दोनों अच्छे दोस्त बन गए। एक दिन घोड़ा खेत में गया और तारों में फंस गया। बिल्ली ने उसे देखा तो रो पड़ी। खुद का भी पैर खराब था, लेकिन फिर भी तुरंत एक आदमी को बुलाया और घोड़े को छुड़वा दिया। सीख: दोस्ती न रंग देखती है, न रूप, न भाषा। अगर दिल साफ हो तो कमजोर होकर भी किसी की जिंदगी बदली जा सकती है। सच्चा दोस्त वही जो मुसीबत में काम आए।